Because whenever we go into any subject, we must know what we are studying and why we are studying. Have you heard of jurisprudence? Yes, sir. What is jurisprudence? Actually, the question what is law is a question of jurisprudence. Jurisprudence is the law, is the study of law as to why the law has come into existence. Right? The first thing you have to fix up in mind, how the law originated. Are we conducting ourselves in this way? हम इस तरह से चल रहे हैं क्योंकि law है या law इसलिए है क्योंकि हमने इस तरह से चलना है? Are you getting the point? So हमारा partnership act है तो इसकी जरूरत महसूस हुई होगी, उसमें कुछ ऐसी चीजें होंगी जो काम करने के लिए उपयोगी होंगी. These objects should always be kept in mind while answering the question, because that is the point which the examiner wants to know from you, whether you know it or not. Why the Partnership Act has come into existence? It has a purpose, right? Similarly, law has a purpose. What is the purpose of law? Law kyun? Why we need law? And what is law? Have you thought about it? First question is this. Have you thought about it? Never. Have you thought about it? Then tell me, what conclusion you arrived at? Why law? Because that is the basic question you should ask yourself before you start any venture in law. Why law? Why do we need law? Do you have laws in your home, at your home? Everywhere. No? Yes, everywhere. So, law is everywhere. It's not about only being in the acts, in the statutes and in the courts. Mm-hmm. Courts are on the streets, laws are on the streets, at home, in the cricket field, football field, everywhere in the film industry, everywhere we are regulated by law. And law is something which regulates us. And law is something that we follow every day. Some of us may not follow it in certain circumstances. That is where the question of law arises, how it has been violated. But mostly, and one out of maybe 1,000 cases people don't follow it, but most of the time we follow it. Those who violate the law, interestingly, those who violate the law, the criminals, they also have a law. Criminals ko touch nahi karte, family ko touch nahi karte. They have a law ki isse aage hame nahi jana hai, hum isko nahi marenge, isse paise nahi lene. You understand this? So everywhere we are circulated by law, whether we understand it or we don't understand it, that is a different matter. But we are regulated by it. Like class has a law. When a teacher speaks, everybody will sit in silence and try to understand. You should ask questions when you don't understand. A teacher should come prepared. We may violate law, we may not be fully prepared, or may not be prepared as much as possible, but we try. Similarly, you try to understand and grasp what is being taught. So this is the purpose of law, that is why we all are here. Otherwise, the society will be in total anarchy. Now, for a jada chalte jurisprudence. Now we come back to this partnership. There is a term which is called juristic person. Have you heard it? How many of you have heard this concept of juristic personality? 1, 2, 3, 4. How many you can explain it? What actually is juristic personality? How it is different from other personality? You know, how to express it? A person with deep knowlede in law. No, sorry. That is not juristic personality. Juristic person is some, जैसे कि वो इंसान के अलावा भी कुछ चीजें होती हैं जिनका legal rights होता है. We are not talking about experts in law, jurisprudence. Juristic, like you have a personality. Like company. Like company, right. There are individuals. They are juristic entities. Then there are other entities, like take the example of recent Ram Mandir case. Ram Mandir case. Who have been granted the rights in the land? Waqf Board. No. Waqf Board has been granted. Abhi land kahan hai uska? Abhi to diya jayega. The land which has been given is given to whom? Do you know this? Ram Lala. Ram Lala. Ram Lala. Who is Ram Lala? He is a juristic person. Party in every temple, the deity who is in the sanctum sanctorum, Dugarh Grih hota hai,
इसमें जो देवता होते हैं ही इज द ओनर ऑफ दैट प्रॉपर्टी एंड द पर्सन हु इज ऑफरिंग प्रेयर्स जो पुजारी होता है अदरवाइज इफ देयर इज अ कमिटी दे एक्ट ऑन बिहाफ ऑफ दैट दैट ज्यूरिस्टिक पर्सन एंड नो ह्यूमन लीगल पर्सनैलिटी दे हैव अ सेपरेट लीगल पर्सनैलिटी नॉन ह्यूमन लीगल एंटिटी नॉन ह्यूमन नॉन ह्यूमन लीगल लीगल पर्सन कैन ऑल्सो बी गिवन द स्टेटस ऑफ लीगल एंटिटी ऑन हिज बिहाफ ऑफ पुजारी में भी लाइक इन कंपनी ऑन द ऑन बिहाफ ऑफ कंपनी डायरेक्टर्स आर रिप्रेजेंटिंग He has own common seal also. So somebody else will act on behalf of them, but they have a different personality. Similarly, then now we come to partnership. Now what could have been the need of this partnership? So now you understand, this is a different juristic personality. So once there is a juristic person, suppose I am a company, I can't do anything. Then I need somebody else to act on my behalf. So when a director or a partner acts on behalf of a company or a firm, a partnership firm, his personal interests are different from the interests of the firm. You have to keep this in mind, otherwise you won't be able to understand. Are you getting? मैं जो कह रहा हूँ समझ में आ रहा है? Clarity से. एक व्यक्ति teacher हो सकता है, एक व्यक्ति artist हो सकता है. But जब वो एक company form करता है, वो कंपनी के लिए काम करता है वो जो इसकी इंडिविजुअल आर्ट एज एन आर्टिस्ट अपनी पर्सनैलिटी है वो नहीं है उस समय जब वो उस कंपनी के लिए काम करता है अगर वो कोई ऐसा काम करता है जिससे कंपनी को हर्ट होता है तो उसके खिलाफ एक्शन कंपनी ले सकती है समदर डायरेक्टर मे टेक एक्शन अगेंस्ट हिम बिकॉज इंडिविजुअली ही हैज एक्टेड अगेंस्ट द इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी सिमिलरली दिस पार्टनरशिप फर्म हैज अ डिफरेंट पर्सनैलिटी सो इट इज डिफरेंट फ्रॉम द पार्टनर्स It has a distinct juristic. Clear? Yes. Any questions? Clarifications? Now, the third basic concept that I wanted you to know, because that will make things easy. Once you understand these things, you will understand my language. What is ought proposition? O-U-G-H-T. Do you understand ought? Yes. What is ought? You are very close to that. You use karte hain, you ought to do that. You ought not have acted in this manner. So all legal propositions are like that. Binding, some binding. Maybe binding, it may not be binding. But this is ideal. आप कहते हैं कि ऐसा अगर आप करोगे ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन लॉ क्या कहता है अगर ऐसा करोगे तो वैसा होगा सपोज देर इज अ लॉ ऑन मर्डर इफ यू इंटेंशनली विथ इंटेंशन टू kill a person under 300 section IPC. You can be hanged, right? Or life imprisonment. So what it doesn't stop you. कहीं उसने ये नहीं लिखा कि आप मर्डर मत करेंगे वो ऑट प्रपोजिशन है वो बताता है आपको कि आप अगर ऐसा करेंगे तो वैसा हो जाएगा अगर आप किसी को मारेंगे तो 6 महीने की जेल होगी सो दीज आर वॉट इफ यू डू दिस ऑट टू हैव ये जज को मैंडेट है 300 इज ए मैंडेट टू द जज दैट इट इज प्रूव्ड दैट somebody has killed other with the intention to kill. Cold-blooded murder, then he has to be given this harshest punishment, which is possible in law. So these are odd propositions. क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए ये सोशल साइंस का विषय है लॉ का विषय ये है कि अगर आप रेड लाइट जंप करेंगे तो पहले 100 रुपये लगते थे अब 1000 सो यू ऑट टू पे 1000 रुपीज उसमें कहीं ये नहीं लिखा कि आप जंप मत करेंगे कहीं लिखा है मोटर व्हीकल एक्ट में कहीं नहीं लिखा सो और लिख भी नहीं सकते हो This is understood. ये आपको खुद समझना है लेकिन अगर आप करेंगे तो उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा सो ऑल लॉज आर काउच्ड इन दैट फॉर्म इसी फॉर्म में उनको बनाया गया है सो जब आप उसको इंटरप्रेट करते हैं तो आपको उसी तरह से उसको पढ़ना होगा किसी एक्सपर्ट ने किसी मशीन को इस तरह बनाया है तो उसको चलाने के लिए आपको उसी तरह से उसको समझना होगा इन्वेस्टिगेशन कैसे होता है क्रिमिनल लॉ पढ़ा है क्रिमिनल लॉ के कितने स्टेजेस होते हैं थ्री कौन कौन इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी और चार्ज क्रिमिनल एक्ट के कितने स्टेजेस होते हैं एक्ट मतलब एक्शन जो एक क्राइम कमिट होता है उसके कितने स्टेजेस होते हैं फोर स्टेज इंटेंशन प्रिपरेशन और एक्ट इंटेंशन प्रिपरेशन अटेम्प्ट और कमिशन बिल्कुल सही है
मैं इसलिए बता रहा हूँ, फिर पुलिस जब एक्ट हो जाती है तब पुलिस आती है, तो पुलिस क्या करती है, उल्टा चलती है। पहले वो एक्शन देखती है, फिर वो अटेम्प्ट देखेगी, फिर प्रिपरेशन देखेगी, फिर इंटेंशन देखेगी, दैट कम्स लास्ट। इंटेंशन इज शोन बाय योर एक्शन। तो वो उसकी टेक्निक है, क्योंकि चीजें इसी तरह हुई है, तो उसको ढूंढने के लिए आपको उसी रास्ते से वापस आना होगा, आपको उन चीजों को रिक्रिएट करना होगा। वो सीन को रिक्रिएट करते हैं कि अगर यहां से फेंका होगा तो कैसे गिरेगा, वो चेन खोलना होगा। सिमिलरली जो लॉज की जो प्रक्रिया है वो चेन खोलने के बराबर है, जब आप उसको इंटरप्रेट पढ़ने जाते हैं। सो यू मस्ट अंडरस्टैंड कि मैं क्या करने जा रहा हूं। अगर मुझे सर्जरी करनी है तो मुझे बॉडी का ज्ञान होना चाहिए कि कौन सी नस कहां पे, नहीं तो काट देंगे। वो बहस कोर्ट में इसीलिए ज्यादा बहस होती है, जिनको नहीं पता, जिनको पता होता है उनको ज्यादा बोलने की जरूरत, वो कहते हैं हाँ जी ये। सो यू द जज इंजॉयज इट कि नहीं आपको पता है आप क्या कम्युनिकेट कर रहे हो, वहां पे कौन सा मूड पॉइंट है उस पर हमें डिस्कस करना है, उसी पे क्वेश्चन पूछेंगे आपको। एन एग्जामिनर सेट्स अ क्वेश्चन वेयर द क्वेश्चन इज मूड, जहां कंफ्यूजन है, 303rd होगा या 304th होगा, वो कंफ्यूजिंग पॉइंट है, क्वेश्चन वहीं से आएंगे। 299 में कौन सा होगा, वहीं से क्वेश्चन आएंगे। सिमिलरली पार्टनरशिप एक्ट में कहां पे आपको कंफ्यूजन हो सकता है, दोज बी पॉइंट्स, बट दोज विल बी क्लियर इफ द कॉन्सेप्ट इज क्लियर। कि हमें बैक जो उन्होंने ड्राफ्ट किया है, वी हैव टू गो बैक एंड रीड, क्या जरूरत थी, क्या रिक्वायरमेंट थी, उस हिसाब से वी नीड टू डिसिफर दिस पार्टनरशिप एक्ट। नाउ दिस पार्टनरशिप एक्ट हैव यू गॉन थ्रू दिस, पढ़ा Every act has an introduction. Introduction होता है। The earliest reference to this partnership is in which text? Ancient text. Indian contract. उसके पीछे? उसी में लिखा है। मुझे इतना नहीं। उसमें लिखा है। The existed laws governing the relationship partners of partners inter se, its earlier references are to be found in Bhrigu's version of Manusmriti. मनुस्मृति में बहुत सारे मतलब पॉलिटिक्स, वो पॉलिटिकल इश्यू है, विल नॉट गो इन टू दिस, लेकिन इसमें द अर्लिएस्ट रेफरेंस है। दिस इज ओनली टू ब्रिंग फोर्थ अ पॉइंट कि इसकी जरूरत महसूस होती है। इंडिविजुअली फाइंड आवर्स वीक, टू वी क्रिएट टीम्स, जब भी हम कोई काम करते हैं पार्टनरशिप इज द नीड वॉज फेल। सो द अर्लिएस्ट रेफरेंस वॉज इन द एंशियंट बुक्स ऑल्सो, एंड यू हैव राइटली सेड देन इट केम टू इंडियन कॉन्ट्रैक्ट, बिकॉज पार्टनरशिप फर्म इज क्रिएटेड बाय अ कॉन्ट्रैक्ट, इट हैज टू बी कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट कैन बी आइदर रिटन और ओरल, बट फॉर पार्टनरशिप देर हैज टू बी सम काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग, करेक्ट। यहां तक कोई क्वेश्चन? नाउ वी कम टू द थर्ड पॉइंट, समथिंग आई हैव गिवन टू यू द नोट्स। नाउ एज यूजुअल द डेफिनेशन इन is in section 2. Now we are coming to the text of this. Now the first thing that will confuse you is the definition of partnership. Do you have section 4? Section 4 of partnership act. Just go through this section 4. It says partnership is the relation between persons who have agreed to share the profits of a business carried on by all or any of them acting in all. They have not mentioned losses. This is the first point. Right? Have you seen anywhere the losses? No. Because partnership is not a social welfare thing. For there are trusts and other things are there. For partnership is for what? Sharing the profits. Sharing profits. It's for business venture. A business क्यों चलता है? कोई loss making venture बनाने का कोई point नहीं है. So unless you share the profits, or there are enough chances of having profit, yes, then only the concept of partnership is feasible. उसका कोई मतलब ही नहीं है जिसमें loss होगा. Loss sharing करेंगे. So it's a commercial venture. It's not a social welfare venture. First thing we have to understand that a partnership is to be created in law when there is
the contract or agreement to share the profits. This is the first thing. And the loss is missing. The mention of word loss is missing. So that has to be absolutely clear. Persons who have entered into partnership with one another are called individually partners and collectively a firm. And the name under which their business is carried out is called the firm. These are mere formalities. What is being created is a firm, they are partners, and there is firm. There is no... Now the confusion, this is not the end of the confusion, this is the start of confusion. Only one thing has been clarified. Now there are many relationships where profits are being shared. And they may not be partnerships. Can you think of them? बहुत सारे ऐसे relationships हैं जो चलते हैं लेकिन वो उसमें profit sharing होती है but they are not partnerships. Can you think of them? Family business. Family. Actually, business also. Actually, business. Correct. Two persons are the owners of a house. They are jointly ownership and they collected the rent. It is not partnership. Correct. They are sharing the benefits. Yes. But still they are not partners. So five clarifies this. Now come to five. Five discusses this. Partnership not created by status. So what is the meaning of status? Your position of... You all understand this, you know, that is the beauty of law. We all understand what is status. Status itself has different meaning, but we understand what is being said here. But still you have to say, what is status? In the sense that you have to contradistinguish four with five. You know, when you interpret, the previous section says, these are partnerships. Five says these are not. Clear? So it says, it is not created by status. Status is what? Status is something which is fixed at a particular point of time. Right? If you are a brother of somebody, that is your status. Yes. If you are a son of somebody, if you are the owner of the property, that is a status. Which means these things are by and large established. You can't change it. So a partnership is not created by that. Which, by other words, a partnership can only be created when there is a will to create a partnership. That is what is to be understood. So unless there is a will to create a partnership, merely because profits are being shared as per section 4, it will not become a partnership. I hope it is clear. Yes, sir. Hindi mein bhi bata diya hai. Bilkul. Haan, bilkul. Isliye main pooch raha hoon. सेक्शन 4 ये कहता है कि अगर आप लाभ शेयर कर रहे हैं, फायदा आपस में बांट रहे हैं, तो वो पार्टनरशिप होगी अगर दो लोग काम कर रहे हैं, ठीक है? 5 ये कहता है कि ऐसा अगर आप सिर्फ अपनी स्थिति के कारण पैसा कमा रहे हैं दो लोग साथ मिलकर प्रॉफिट हो रहा है, सिर्फ उसी से वो पार्टनरशिप नहीं हो जाएगी, लाभ कमाना जरूरी है लेकिन सिर्फ लाभ कमा रहे हैं इसी से पार्टनरशिप नहीं बन जाती आप ठीक है किसी को दिक्कत है इसमें उसके एग्जांपल्स आप लोगों ने अभी बताए हैं उसको ध्यान में बिल्कुल बिठा लीजिए अगर सिर्फ स्टेटस से फायदा हो रहा है उसमें यह इंटेंशन नहीं है कि हम काम करें इस वेंचर को आगे बढ़ाएं और उसमें प्रॉफिट आए जिसको हम शेयर करें यानी कुछ पॉजिटिव एफर्ट्स नहीं लग रहे कोई काम नहीं कर रहा कोई एग्रीमेंट नहीं है इस तरह का कि ये अब मजबूरी है स्टेटस का मतलब होता है वो मजबूरी बन दिया आप मान लो आप दो भाई हैं दोनों बाहर रहते हैं और एक घर है अब उस घर को आप या तो किराए पर लगाएंगे या कुछ काम करेंगे किसी बिजनेस पर्पस के लिए देंगे उसमें प्रॉफिट होगा वो आप शेयर करते हैं बट दिस इज बिकॉज ऑफ योर स्टेटस इट्स नॉट योर विल आपका उसमें कोई हाथ नहीं है आपके पास कोई उपाय भी नहीं है आप उसको बेच नहीं सकते क्योंकि वो आपका एंसेस्ट्रल प्लेस है बेच देंगे तो खैर पार्टनरशिप प्रॉफिट ही खत्म हो जाएगा सो बिकॉज यू आर कैरिंग ऑन बिकॉज ऑफ योर स्टेटस तो वो पार्टनरशिप नहीं हालांकि उसमें प्रॉफिट है सो 5 इज बाय वे ऑफ क्लैरिफिकेशन ऑफ 4
5 clarifies 4. And in particular, members of Hindu undivided family carrying on a family business as such, or a Burmese Buddhist husband and wife, it may be relevant that point of time, I don't know why he's still there. Wife carrying on business as such are not partners in such business. So, उस समय के लोग शायद बर्मा में इस तरह की होगी और इंडिया में तो ज्यादातर पहले महिलाएं काम ही नहीं करती थी तो वो पार्टनरशिप उसको भी उन्होंने इंक्लूड किया है. मोड ऑफ डिटरमिनिंग एग्जिस्टेंस ऑफ पार्टनरशिप. अब आप आपके पास दो डेफिनेशन हो गए. पहला इट शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट्स. दूसरा इट शुड नॉट बी मेयरली बाय स्टेटस. नाउ सिक्स सेज हाउ टू डिटरमिन. सर इसका मेयरली नॉट बाय स्टेटस इसका प्लस एक्सप्लेन. बिल्कुल. मेयरली नॉट बाय स्टेटस इज ये इस बात का उल्टा है कि आप विलिंगली एक रिलेशनशिप में आते हैं एज ए पार्टनर टू शेयर द प्रॉफिट. कुछ काम करते हैं. बाय स्टेटस का मतलब यह होता है कि आपने विलिंगली कुछ नहीं किया. आपकी जो स्थिति है, आप जिस पोजिशन में हैं, जहां पैदा हुए, जो आप पेरेंट्स के थे या आप किसी ऑफिस में हैं, वो जो आपकी स्टेटस है, जो स्थिति है उस समय, उसके चलते आप उन प्रॉफिट्स को दो लोगों के बीच बांट रहे हैं. उसमें आपका कोई रोल नहीं है एक्टिवली. आपकी कोई इच्छा नहीं है कि हम साथ में काम करें. ये ऑटोमेटिक चल रहा है पहले से. एग्जाम्पल घर का मैंने दिया एक जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, जो खानदानी प्रॉपर्टी है वो चल रहा है. ठीक है. ज्वाइंट हिंदू फैमिली जैसे है, बड़ी हो सकती है. और ये तो दो एक बहुत बड़ी फैमिली होती है, उसमें बहुत सी चीजें ज्वाइंट होती हैं. घर होता है ज्वाइंट, गांव में होता है, खेत होते हैं बहुत सारे जो बटे नहीं होते, उसमें से प्रॉफिट आता है. हो सकता है आपके फादर ने शेयर्स में इन्वेस्ट किया हो, वो शेयर्स भी आपको बाई एज ए लीगल एयर आपके पास आ गए, उसमें से प्रॉफिट आ रहा है. हो सकता है कि आपके फादर किसी पार्टनरशिप के मेंबर हो और वो डेथ हो गई हो, उससे कुछ बेनिफिट आपको आ रहा हो बिकॉज इट्स गुडविल है, फिर भी आप उस पार्टनरशिप वो पार्टनरशिप में एडमिट हो सकते हैं. कुछ भी जो आपने इंटेंशनली क्रिएट नहीं किया वो नहीं हो सकता. पार्टनरशिप हैज टू बी क्रिएटेड टू शेयर प्रॉफिट. देर मस्ट बी विलिंगनेस. देर मस्ट बी अ विलिंगनेस टू एंटर इन टू कॉन्ट्रैक्ट. कई तरह के हो सकते हैं. कॉन्ट्रैक्ट इज अ जनरल वर्ड. देर शुड बी अ विलिंगनेस टू क्रिएट अ पार्टनरशिप. सर इसमें ना पार्टनरशिप अराइजेस फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्ट एंड नॉट फ्रॉम द स्टेटस. मतलब कॉन्ट्रैक्ट से ही अराइज होनी चाहिए. स्टेटस से अराइज. स्टेटस से अराइज नहीं होगी. और कॉन्ट्रैक्ट भी वो जिसमें आप पार्टनरशिप ही बनाना चाहते हैं. आप बिफोर द एडवर्ट टू द पार्टनरशिप एक्ट देर आर सर्टेन बेसिक थिंग्स विच ऑल ऑफ अस मस्ट नो. दोज आर अबाउट लॉ, अबाउट द लैंग्वेज ऑफ लॉ एंड द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ लॉ विच इज यूनिफॉर्म थ्रू आउट. और कुछ बनाना चाहते हैं. सो द इंटेंशन शुड बी टू क्रिएट पार्टनरशिप ऑटोमेटिक. सी बिकॉज फोर हैज सेड इट इज टू पर्सन आर शेयरिंग प्रॉफिट. दैट इज वाई यू बिकम अ पार्टनर. दैट इज वाई दे हैव एक्सप्लेन इट. It arises, obviously it arises out of a contract. The contract is for creating a partner. That when we come to registration, that we will explain it in detail. Let us go one by one. Mode of determining existence of partnership. In determining whether a group of person is or not a firm, or whether a person is or is not a partner in a firm, regard shall be had to the real relation between the parties, as shown by all relevant facts taken together. जो एक्चुअल रिलेशनशिप है वो देखना है. एक्चुअल रिलेशनशिप मीन्स सी अगेन रिमेंबर 4 and 5. जो असल में रिलेशनशिप है, असल में रिलेशनशिप क्या है वो देखना पड़ेगा. अगर फॉर एग्जाम्पल कि दो भाई हैं, उनको फादर से प्रॉपर्टी मिली है, बट दे वॉन्ट टू मेक अ पार्टनरशिप, वो विलिंग है, तो वो जो चीज बाय स्टेटस आई थी वो पार्टनरशिप में कन्वर्ट की जा सकती है. दे मे बिकम अ पार्टनर. दे मे बिकम पार्टनर्स ऑफ दैट फॉर्म. बट दैट रियल रिलेशनशिप हैज टू बी. नाउ दिस इज द थर्ड ट्विस्ट.
First was sharing of profits, the other was not merely because of status. Now the third says the real relation, what actually is happening on the ground. ये आपको देखना है कि असल में क्या उनका आपस में रिलेशनशिप है, वो क्या चाहते हैं. तो अगर स्टेटस है भी, भाई हैं, बट दे आर विलिंग टू गो इन टू अ पार्टनरशिप, देर इज नो बार ऑन दैट. उस पर कोई रोक नहीं है. रोक बस इतनी है कि ऑटोमेटिकली ये ना हो जाए कि आदमी एक पार्टनरशिप में फंस जाए जाके. सी द एक्चुअल इंटेंशन इज कि जो लोग नहीं चाहते पार्टनरशिप हो, क्योंकि पार्टनरशिप होने से उसके कॉन्सिक्वेंस, लीगल कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं. वन पार्टनर कैन बाइंड द अदर, वो उसके एक्शन से एक पार्टनरशिप को बाइंड कर सकता है. एक पार्टनर पूरा मकान बेच दे किसी का, ज्वाइंट प्रॉपर्टी है, तो उसका तो लॉस हो जाएगा अदर का. सो देयरफॉर आप बाय स्टेटस उसको पार्टनरशिप नहीं बना सकते. इफ दोनों चाहते हैं कि पार्टनर रियल रिलेशनशिप एक्चुअल में चाहते हैं, देन इट विल बिकम अ पार्टनरशिप. सो दैट इज द एक्चुअल रिलेशनशिप हैज टू बी सीन. ठीक है, क्लियर है. नाउ देयर आर सर्टेन एक्सप्लेनेशंस. एक्सप्लेनेशन वन, हिंदी में एक्ट है किसके पास है, पढ़िए एक पढ़िए एक्सप्लेनेशन. संपत्ति से उद्भूत लाभों या कुल प्रत्यागमों का उस संपत्ति में संयुक्त या सामान्य हित रखने वाले व्यक्तियों द्वारा अंश पाना स्वयमेव ऐसे व्यक्तियों को भागीदार नहीं बना देता. हिंदी से ये वही चीज है जो हम अब तक कहते आ रहे हैं. अगर किसी प्रॉपर्टी से रिटर्न आ रहा है और वो आपस में शेयर हो रहा है, तो इट विल नॉट मेक अ पार्टनरशिप. क्यों नहीं होगा, दैट यू विल स्टडी. वो आपको पता, आपको पता है ऑलरेडी, यू मस्ट बी नोइंग कि पार्टनर एक दूसरे पार्टनर को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं, लॉस हो सकता है. तो आप ऑटोमेटिकली किसी को किसी का पार्टनर बाइंड नहीं कर देंगे, वो दूसरे के लिए नुकसान. यू हैव, आपको सबके राइट्स प्रोटेक्ट करने हैं, सारे लोगों को. सो अगर किसी चीज से प्रॉफिट आ रही है, वो हम बार बार डिस्कस कर ही रहे हैं. देन एक्सप्लेनेशन टू, द रिसीप्ट बाय अ पर्सन ऑफ अ शेयर ऑफ द प्रॉफिट्स ऑफ अ बिजनेस और ऑफ अ पेमेंट कंटिंजेंट अपॉन अर्निंग ऑफ प्रॉफिट्स और वेयरिंग विद द प्रॉफिट्स अर्न बाय बिजनेस डज नॉट इटसेल्फ मेक हिम अ पार्टनर विद अ पर्सन कैरिंग ऑन द बिजनेस. सेम चीज है, पूरा प्रॉफिट नहीं भी आ रहा, पार्ट ऑफ प्रॉफिट भी आ रहा है, इवन स्टिल इट इज नॉट अ पार्टनरशिप. द बेसिक जो मूलभूत चीजें हैं वो वही है कि जब तक इच्छा ना हो, उनके आपस में ऐसी अंडरस्टैंडिंग ना हो सच में एक दूसरे से इन रियल कि हमें एक दूसरे के साथ पार्टनरशिप ही चलानी है, तब तक वो कॉमन प्रॉपर्टी हो, कॉमन इंटरेस्ट हो, दोनों काम कर रहे हो, प्रॉफिट शेयर कर रहे हो, दैट इज ऑफ नो कॉन्सिक्वेंस फॉर मेकिंग इट अ पार्टनरशिप. पहले जो स्टेटस चलते आ रही है, चेंज करते हैं. अगर आप चाहते हैं, चाहते हैं, तो आपको कुछ एक्शन करना होगा दिखाने के लिए. अब जो हमारा रिलेशनशिप है ये अब पार्टनरशिप है, एंड वो इस पार्टनरशिप एक्ट के तहत चलेगा. इसलिए मैंने पहले कहा कि लॉ हमारी जरूरतों के हिसाब से बनते हैं. ये नहीं है कि पार्टनरशिप एक्ट बनाया इसलिए पार्टनरशिप बनते थे, वो विलिंगली एक्शन से बनते थे और बनने चाहिए. दिस लॉ ओनली इन्यूमरेट्स दैट, इट ये एक एक्ट बनाता है ताकि वो चीजें लॉ में आपको प्रोटेक्ट कर सके. कोई किसी की प्रॉपर्टी पार्टनरशिप के नाम पे ना बेच दे, मतलब मिसयूज ना हो जाए इसका. दीज आर प्रोटेक्टिव गियर्स, ये आपको बचाव के तरीके हैं जो एक पार्टनरशिप बनने से नुकसान हो सकता है दूसरे को जो अनविलिंग है. जैसे दो भाई होते हैं, आपको सबको पता होगा प्रॉपर्टी होती है, लोग एक दूसरे का, ये सबको पता है केसेस हम लड़ते हैं. मेन सोर्स ऑफ लिटिगेशन हमारा ऑलमोस्ट यही है, लोग एक दूसरे की प्रॉपर्टी ले लेते हैं. अगर उसको लीगली पार्टनर बना देते तो ले ही है, एंड यू हैव नो डिफेंस एट ऑल. सो दे हैव टेकन पेन, उन्होंने मेहनत करके ये चीजें हटाई है उससे ताकि इस डेफिनेशन में वो इंक्लूड ना हो. Then there are दो और examples इन्होंने बताए. By a lender of money to persons engaged or about to engage in any business. Now suppose there is a lender of money, he will also take money from the profits. वो कभी नहीं हो सकता, क्योंकि वो तो बिल्कुल ही बेच देगा. जिसने आपको पैसे दिए हैं, आप profits में से उसको पैसे वापस करेंगे, जो interest वगैरह है, जो भी money है. He will never become a partner. By a servant or agent of remuneration. जिसको सैलरी पे रखा है
वो कभी पार्टनर नहीं हो सकता। ऐसा ना हो वो शो करे कि मैं भी पार्टनर हूं, होता है केसेस आते हैं इसमें। देयरफॉर देयर आर स्पेसिफिक थिंग्स, ये पार्टनर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? सैलरी अगर ले रहा है तो एज पर डेफिनेशन प्रॉफिट शेयरिंग, प्रॉफिट शेयर टेक्निकली दैट इज वो वही कट जाएगा। हाँ, उसको उसको लॉस नहीं, लॉस और प्रॉफिट। इवन इफ देयर इज अ लॉस ही विल गेट हिज सैलरी। अ पर्सन हु इज सैलरीड, ही हैज अ फिक्स्ड सैलरी, ही विल गेट हिज सैलरी बाय अ प्रीवियस ओनर और पार्ट ओनर ऑफ द बिजनेस एज कंसिडरेशन फॉर द सेल ऑफ गुडविल और शेयर देयर ऑफ। सो इफ अ पार्टनरशिप हैज टेकन ओवर अ बिजनेस देन वॉट हैपन्स, द प्रीवियस ओनर हैज सम गुडविल इन द मार्केट एंड ही इज पेड फॉर दैट and he is paid from the profits, but by because of that again वो partner नहीं होगा। He is उसको सिर्फ वो profit चाहिए। आपको loss हो, आपको कुछ हो, उसको अपना पैसा चाहिए। He is getting the price, he is getting the consideration for the goodwill that he has sold। उसने एक चीज बेची है, उसको वो पैसा चाहिए। He will not become a partner at any cost। Then Section 7 is a legal concept. Partnership at will. सबको आती है? Partnership at will क्या होती है? दो ब्रदर हैं, वर्किंग है, दोनों चाहते हैं कि एक मकान हम खरीदे और उसका प्रॉफिट शेयर करें। There is no time in that deed. डिजायर की कब तक वो जो है चलेगी? अब इनकी बात सुन रहे हैं, एक बार फिर से कीजिए। देर इज नो नॉट मेंशनिंग ऑफ अ डेट कि कब तक ये पार्टनरशिप चलेगी। जब तक हमारी इच्छा तब तक चलेगी। एंड इफ एनी पार्टनर अदर पार्टनर्स मे वांट डिजायर्स टू क्लोज अप दैट पार्टनरशिप दे मे सेंड अ नोटिस ऑफ व्हाटएवर दिस इज। दैट इज द कैच। ये उसमें पेंच है। इंग्लिश में कैच कहते हैं, हिंदी में पेंच कहते हैं। उसका पेंच ये है कि पार्टनरशिप एक्ट बिल का मतलब ये है कि उसमें टाइम मेंशन नहीं है। यूजुअली क्या होता है, अ गुड पार्टनरशिप डीड इट मेंशंस द टाइम, कितने टाइम तक होगी। हम अगर एक पार्टनरशिप बना रहे हैं, दो साल के लिए, चार साल के लिए, दस साल के लिए, या कितने भी, अगर वो मेंशन नहीं है उसमें, तो इट इज कॉल्ड पार्टनरशिप एट विल। वो हिंदी वाला मीनिंग नहीं, इंग्लिश का हिंदी कर दिया, जब मर्जी हुआ जब, ऐसे नहीं। इसका एक स्पेसिफिक टर्म डेवलप हुआ है एंड आपको ये ध्यान रखना होगा, बिकॉज दिस इज कंफ्यूजिंग, इट मे लीड यू टू रॉन्ग आंसर। सो पार्टनरशिप एट विल इज वेयर देयर नो टाइम इज मेंशन इन पार्टनरशिप एग्रीमेंट दैट टिल व्हाट टाइम दिस पार्टनरशिप वुड बी वैलिड। पता ये बताएंगे है वैसे चालू है, वैसे कोई बात नहीं, चला चल तो रहा, चल तो मतलब क्या ऑन हुआ था, ये बंद हो गया। Section 8 says partnership can be of various modes. There can be a partnership for limited purposes. कैसे होगा limited purposes? जैसे दो एडवोकेट हैं, वैसे तो हर काम में साझेदार नहीं है, लेकिन कोई अगर एक केस आया और उसमें दोनों मिलकर कर लेते हैं और उसका जो फीस होगी वो पार्टनरशिप की प्रोजेक्ट बनाना है। जब वो अकॉम्प्लिश हो जाएगा हमारा काम खत्म, जैसे जैसे अब जो कॉन्ट्रैक्ट्स में डील करते हैं सिविल केसेस, जैसे हम लोग कंपनी से डील करते हैं, यूजुअली क्या होता है कि अगर बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है, जैसे एनबीसीसी का है या ये डीआरटी वाला है, यहाँ पे बहुत बड़े कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, वो छोटे कॉन्ट्रैक्टर नहीं ले सकते। उसमें बिजली की फिटिंग करनी है, उसमें सिविल का काम पूरा, लाइटिंग से करना है, तो उसका अलग अलग वेंचर्स होते हैं, छोटे छोटे सब कॉन्ट्रैक्टर को दिए जाते हैं। और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मेट्रो का प्रोजेक्ट है, वो छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्टर छोटे छोटे वेंचर्स करते हैं, उनका स्पेसिफिक काम होता है। सो देयर कैन बी अ पार्टनरशिप इन दैट लिमिटेड वेंचर। कि अगर पूरा मकान बन रहा है तो आपका सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी के लिए मैं पार्टनर हूं, फॉर अदर पर्पसेस आई एम नॉट, सो दैट इज अलाउड।
इट इज नॉट कि आप पूरे के ही पार्टनर बनेंगे तभी पार्टनर होंगे. इट कैन पर्टिकुलर बट वो अगर आपकी विलिंगनेस इसी चीज के लिए तो आप उस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करना अलाउड है. वो परमिसिबल है. इट नीड नॉट बी दैट यू आर कंप्लीटली इन्वॉल्व. ठीक क्लैरिटी है. दिस वॉज अबाउट ये जो चैप्टर था ये कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनेगा कैसे पार्टनरशिप एग्जिस्टेंस में आएगी बाय वे ऑफ कॉन्ट्रैक्ट उसके बारे में. सो वी विल सम अप इट हैज टू बी शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट्स. फर्स्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड इट विल नॉट कम इनटू एग्जिस्टेंस मियरली बाय स्टेटस. इट विल नॉट कम इनटू एग्जिस्टेंस मियरली बिकॉज वी आर शेयरिंग प्रॉफिट्स. देयर हैज टू बी अ पॉजिटिव विलिंगनेस. एक इच्छा होनी चाहिए कि हम पार्टनर बने और कुछ एक्शन होना चाहिए. कहने का मतलब कि रियल रिलेशनशिप होना चाहिए विद एन इंटेंशन. जैसे क्रिमिनल लॉ में कहते हैं मेंस रिया टू डू सम रॉन्ग एक्ट. मेंस रिया होती है पहले उसके इंप्लीमेंट करने के लिए वी डू सम एक्टस रियस. सिमिलरली इसमें अच्छे काम के लिए एक मेंस रिया होना चाहिए कि हम एक प्रॉफिटेबल वेंचर चलाना चाहते हैं. ये आपकी इच्छा होनी चाहिए एंड वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए आपके एक्शन में. इसलिए कॉन्ट्रैक्ट है. इसीलिए कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट प्लस लीगल रिलेशन. सो दैट लीगल रिलेशनशिप इज फॉर शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट्स एंड ऑब्वियसली शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट्स तभी होगा जब वो प्रॉफिटेबल वेंचर. सो दैट गोज विदाउट सेइंग वो कहने की जरूरत नहीं. नाउ अब हम आते हैं चैप्टर थ्री. वंस एक बार आपको क्लियर हो गया कि पार्टनरशिप कैसे क्रिएट होती है फिर हमारे पास दूसरा क्वेश्चन क्या है कि अगर ये क्रिएट हो गई है नाउ वी प्रिज्यूम दैट अ पार्टनरशिप हैज बीन क्रिएटेड एंड नाउ यू आर अ पार्टनर. सो सेकेंड क्वेश्चन इज व्हाट इज माय रिलेशनशिप विद अदर पार्टनर. ड्यूटीज रिस्पॉन्सिबिलिटीज ड्यूटीज राइट्स पावर्स ये चार चीजें लॉ में हमें देखनी होती है. क्या क्या चीजें हमें जरूरी है दैट विल स्टार्ट इन चैप्टर थ्री. जनरल ड्यूटीज ऑफ पार्टनर्स सेक्शन 9. क्या होना चाहिए किसी भी रिलेशनशिप में. व्हाट इज द फर्स्ट रिक्वायरमेंट. कॉमन एडवांटेज सिंसियरिटी. वेरी नाइस. फेथफुल टू ईच अदर. फेथफुल टू ईच अदर यानी हम एक बिजनेस वेंचर में हैं. ये हमारी इच्छा इंटेंशन. इंटेंशन को क्या कहते हैं. इच्छा शक्ति आशय होना चाहिए. ये जो बिजनेस चल रहा है इसमें फायदा हो प्रॉफिट हो ज्यादा से ज्यादा लाभ कमाए ज्यादा से ज्यादा लाभ. हाँ तो अगर ये आपका अगर आप पार्टनरशिप में जाना चाहते हैं किसी का पार्टनर बनना चाहते हैं तो ये आपका आपसे अपेक्षित है. ये जरूरी है. अब आप पार्टनर अगर बनना चाह अगर आपका आपकी इच्छा ये है कि इसका लॉस करा दिया जाए तो पार्टनर मत बनिए क्योंकि वो उसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे. आपका नुकसान हो सकता है बिकॉज एज ए पार्टनरशिप अगर आप उसका लॉस करेंगे तो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी से जा सकते हैं. नुकसान तो होगा ही उसका भी आपका भी नुकसान पर्सनली होगा कि आपने जो पार्टनरशिप के ऑब्जेक्ट थे उसके खिलाफ काम किया आप लायबल हो जाएंगे. So partners are bound to carry on the business of the firm to the greatest common advantage, to be just and faithful to each other and to render true accounts and full information of all things affecting the firm to any partner in its legal or his legal representative. Yani aapko sari jankari usko deni hai. Aap chupa nahi sakte. Suppose you aap conceal karte hain chupate hain then you have misconducted yourself as a partner. आपके प्रॉफिट में शेयर कम हो सकता है आपको पेनल्टी लग सकती है. सो द पहली रिक्वायरमेंट ये है कि सारे पार्टनर एक दूसरे के प्रति जवाबदेह होंगे ओपन होंगे फायदे के लिए काम करेंगे कुछ छुपाएंगे नहीं एक दूसरे से फेथफुल होंगे. फेथफुल होंगे मतलब ये तो मतलब इस कॉमन सेंस की बात है एंड दैट इज वाई आई सेड कि ऐसा नहीं है कि लॉ ने लिखा इसलिए ऐसा हो गया. ट्राई टू अंडरस्टैंड हम थोड़ा दूसरे तरीके से इसको देखते हैं क्योंकि ऐसा होना चाहिए. तो लॉ ने उसको लिखा लॉ को वही लिखना चाहिए जो होना चाहिए. हॉट प्रपोजिशन है ये
क्या एक पार्टनर दूसरे पार्टनर को नुकसान पहुंचाए? ऐसा लॉ तो नहीं हो सकता। अगर ऐसा लॉ होगा तो अनजस्ट हो जाएगा। इट इज नॉट फॉर इनजस्टिस। पार्टनरशिप एक्ट और एनी लॉ इज कैनॉट बी फॉर परपेचुएशन ऑफ इनजस्टिस। सो वट एवर इज देयर इज इन लाइन विथ द ऑब्जेक्ट ऑफ जस्टिस, लिबर्टी, प्रॉफिटेबिलिटी एंड गुड सेंस, वो अपील करना चाहिए। तो ये ध्यान में रखना, ये सारी चीजें एक पार्टनरशिप में होनी चाहिए। नाउ वंस यू हैव अंडरस्टूड 9, 10 इज वेरी इजी, जस्ट रीड 10 ऑन योर ओन, 10 पढ़िए। जिसको नहीं समझ में आए वही पूछिएगा। ड्यूटी टू इंडेक्ट इंडेमनिफाइड फॉर लॉस कॉज्ड बाय फ्रॉड, एवरी पार्टनर शैल इंडेमनिफाइड द फर्म फॉर एनी लॉस कॉज्ड टू इट बाय हिज फ्रॉड इन द कंडक्ट ऑफ द बिजनेस ऑफ द फर्म। आपको आ गया? नहीं आया, इसलिए पढ़ा आपने। मैंने ये वर्ड पहले ही देखना, मैंने जो फ्रॉड आपको दी है उसके पॉइंट नंबर 8 में लिखा हुआ है इंडेमनिटी। इंडेमनिटी आपको पता है, इंडेमनिटी बॉन्ड होती है। यस, इंडेमनिटी बॉन्ड पता है क्या होता है? पता है आपको? यू नॉट श्योर? इसके कंडक्ट से जो मतलब लॉस हुआ है उसको फिर उसको पूरा करने के लिए आपको पता चल गया? पक्का बताइए, मुझे लग नहीं रहा तो बोलना पड़ेगा। हाँ बता देंगे, वो तो बताएंगे। बट आई वॉन्ट टू नो वेदर एवरीबडी को समझ में आ रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो इसमें आपका कोई फॉल्ट नहीं है, फॉल्ट मेरा है, क्योंकि मेरा काम है आपको समझाना। तो अगर आप नहीं समझ पा रहे तो ये मत समझिए कि आपकी गलती है। देन आई एम नॉट एबल टू रीच आउट टू यू, तो मुझे अपने आप को ये ध्यान रखना है कि मैं समझा पा रहा हूं या नहीं, क्योंकि हम सब पढ़ने आए, पहले मुझे खुद समझना है। कई बार हम आपसे समझते हैं तो वो प्रक्रिया चलती रहती है। तो ये समझना है कि समझ आ रहा है कि नहीं। इंडेमनिफाई का मतलब होता है कि अगर किसी को मेरे चलते लॉस हुआ, होता है कि नहीं, जैसे हम राह चलते किसी को ठोकर मार दें, कहता है पैसा दो, मटका टूट गया मेरा, क्यों कहता है? बिकॉज यू हैव कॉज दिस लॉस, सो यू मस्ट इंडेमनिफाई, गेटिंग इट? दैट इज इंडेमनिफिकेशन, द लॉस दैट इज कॉज बिकॉज ऑफ यू एंड योर कंडक्ट। सर फ्रॉड की बात है, फ्रॉड से हुआ। इन फ्री पार्टनर इंडेमनिफाई द फर्म फॉर एनी लॉस कॉज टू इट बाई फ्रॉड इन द कंडक्ट ऑफ बिजनेस ऑफ द फर्म। तो अगर वो फ्रॉड कर, पहले इंडेमनिटी समझ में आनी चाहिए कि अगर वो और भी चीजें आएंगी, ये सिर्फ फ्रॉड के लिए। अगर आप कोई फ्रॉड कर, व्हाट इज फ्रॉड? फ्रॉड होता ही क्या है? धोखा देना, जानबूझकर किसी को हानि पहुंचाना। डिसेप्शन क्या है? लॉस लॉस इज अ रिजल्ट ऑफ डिसेप्शन। व्हाट इज डिसेप्शन? चीट। यू आर सेइंग अनदर टेक्निकल वर्ड इन लीव ऑफ द फर्स्ट वर्ड। चीट इज डिफरेंट फ्रॉम डिसेप्शन। डिसेप्शन इज व्हाट? मैं ये आपको दिखा रहा हूं कि मैं लॉयर हूं और मैं नहीं। चीटिंग कम सब्सिक्वेंटली व्हेन आई टेक मनी ऑन बिहाफ ऑफ दैट, व्हेन आई कॉज रॉन्गफुल लॉस टू यू, आर यू गेटिंग इट? देन इट बिकम्स चीटिंग। इफ देयर इज नो ट्रांजेक्शन बिकॉज ऑफ माय डिसेप्शन, इट इज नॉट चीटिंग, इट इज मियरली अ डिसेप्शन, यू आर सेफ। सो वंस यू डिसीव समबडी सेइंग दैट आई एम ऑनेस्ट टू यू, आर यू शो कि हम तो बिल्कुल आपकी कंपनी में फायदे के लिए काम कर रहे हैं, एंड यू डोंट डू इट, see that is why it comes after 9. It is not a fraud in criminal law. We are not studying criminal law. Criminal law is fraud. Cruelty Hindu Marriage Act में भी है और 498 में भी है. इसका meaning same है? No. They have different meanings. They have different consequences. Similarly, a fraud is when you represent something else and actually do something else. Then you are committing a fraud. राइट सर, तो किसी ने फ्रॉड किया है या नहीं किया ये कैसे पता चलेगा? हाउ विल यू नो? कंडक्ट वायलेशन ऑफ लॉ।
और he said one thing but actually he is doing something else. Sir is absolutely correct. He represented one thing and did something else which has caused loss to the partnership form. Abhi hume partnership pe hi confine karna hai. Then we come to section 11. Determination of rights and duties of partners by contract between the partners. Subject to provisions of this act, the mutual rights and duties of the partners of the firm may be determined by contract between the partners, and such contracts may be expressed or may be implied by a course of deed. So once you create a partnership, you can give rights and duties in writing. What is giving rights and duties in writing? And it can be by conduct. What is the difference between the two? Once it is in black and white, लिख के आप दे देते हैं किसी को तो उसकी गुंजाइश कम हो जाती है कि इसके आप इंटरप्रिटेशन या मिस इंटरप्रिटेशन करें. लेकिन ये भी अलाउड है कि आप बिना लिखे भी बाय कंडक्ट ये चीज कर सकते हैं. इम्प्लाइड कंडीशन, ये कैसे करेंगे इम्प्लाइड कंडीशन? कैन यू गिव एन एग्जाम्पल? गाड़ी पे चढ़ जाते हैं विदाउट कंट्रैक्ट एग्रीमेंट किए हुए, तो वायलेशन है. अपने व्यवहार से दिखाएंगे, कंडक्ट से दिखाएंगे मैं ये काम कर रहा हूँ और उसको विश्वास दिलाएंगे कि भाई इस तरह की कंडीशन. इसका पैरेलल मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ. हिंदू मैरिज एक्ट में अगर कोई कस्टम बहुत दिनों से चला आ रहा है तो उसको एक्सेप्ट करते हैं. जैसे सदर एक एग्जाम्पल देते हैं कि सदर साउथ इंडिया में मामा जो है भांजी से शादी कर सकता है अगर आपकी ट्रेडिशन बहुत दिनों से चली आ रही है. तो जो बाय कंडक्ट होती है आपके पार्टनरशिप को देखेंगे. सपोज एक पार्टनरशिप है, बाहर का काम एक पार्टनर करेगा, ऑफिस का काम एक पार्टनर करेगा. तो बाय कंडक्ट मींस जो अभी तक कंडक्ट चला आ रहा है दैट विल बी सीन कि कौन सा काम कौन कर रहा है. उसके हिसाब से डिटरमिन करेंगे कि ये आपस में इनकी अंडरस्टैंडिंग. एंड सपोज दूसरा पर्सन जिसको बाहर का काम करना था उसने बंद कर दिया बाहर का काम, देन ही इज वायलेटिंग हिज पार्ट ऑफ द वर्क दैट ही हैज टू डू फॉर द पार्टनरशिप. सो when it is in writing it's very easy, when it is not in writing then we have to gather what was his duty, what he ought to have done or should have done by the way it is being done, by the way jo expect karta hai ek partner dusre partner se ki aap aise karenge. It's not an easy job, difficult hota jata hai. So as a lawyer our duty is to, when there is a need to have a partnership act, we must enumerate as much as possible. उनको लिख दें उसमें किसकी क्या ड्यूटी है पार्टनरशिप डीड में, पार्टनरशिप डीड में, जिससे कि ये जरूरत ना पड़े, डिस्प्यूट ना हो. लेकिन पार्टनरशिप बाय विल क्यों इंक्लूड किया गया इसमें बताइए? ये जुरिस्प्रूडेंस है, ये सिर्फ लॉ नहीं हो सकता. अब क्यों इंक्लूड किया गया? Because we want to enter into a partnership. ताकि कोई ऐसी पार्टनरशिप जो अच्छी चल रही है वो इनवैलिड ना हो जाए. आर यू गेटिंग इट? कोई पार्टनरशिप चल रही है उसका एग्रीमेंट नहीं है बट स्टिल इट विल बी वैलिड बिकॉज उसके जो कंडक्ट बहुत दिनों से चले आ रहे हैं, सबकी ड्यूटी फिक्स है तो उसी हिसाब से काम करेंगे, पार्टनरशिप वैलिड होगी. क्लियर? कोई कंफ्यूजन है? एक पार्टनरशिप होती है जिसमें आपने सारी चीजें लिख ली. अच्छा, कई काम ऐसे होते हैं जिसमें आप लिख नहीं सकते, जैसे फील्ड वर्क है, कहीं डिमांड है, जैसे सब्जी की आप मार्केटिंग होती है, आप बिल्कुल फिक्स नहीं कर सकते कि कौन क्या काम करेगा. जैसी उपज होती है उस हिसाब से उसकी ड्यूटी बदल जाती है. पार्टनर्स के काम है कि एक दूसरे को पार्टनरशिप को ज्यादा प्रॉफिट हो उसके लिए काम करें. तो वो पार्टनरशिप विदाउट राइटिंग है और उसमें अभी तक जो कंडक्ट चले आ रहे हैं, जो दोनों पार्टनर कर रहे हैं या चार पार्टनर होंगे, वो कंडक्ट आपको देखना होगा उसमें कि किस तरह से ये लोग काम कर रहे हैं. सपोज एक ने जमाखोरी कर ली, पार्टनरशिप का काम है प्याज बेचना, अभी प्याज का बहुत बड़ा इश्यू चल रहा है. अब एक पार्टनर ने क्या किया, देखा कि प्याज नहीं चल रही है तो कुछ प्याज अपना जमा कर लिया और उन्हीं कस्टमर्स को जिसको फर्म बेचती थी अपना प्याज बेच दिया, तो ये क्या है? चीटिंग, फ्रॉड हो गया. सिविल लॉ में ये फ्रॉड हो गया, आपने उसका लॉस कर दिया और आप देखेंगे कि उसको इंडेमनिफाई करना होगा. अगर आप अपने फर्म के साथ ऐसा कोई बिजनेस चला रहे हैं जिससे आपके फर्म को लॉस हुआ है तो आपने नुकसान कर दिया, अपने फर्म का लॉस कर दिया एंड यू हैव टू इंडेमनिफाई.
इट मे नॉट बी टू द एक्सटेंट ऑफ फ्रॉड, अगर बहुत ज्यादा ना हो, आपने अगर रिप्रेजेंट नहीं किया है, बट स्टिल यू हैव कॉज लॉस एंड बाय कंडक्ट इट विल बी शोन दैट यू हैव नॉट परफॉर्म द ड्यूटीज दैट यू शुड हैव परफॉर्म एज ए पार्ट. आपको पार्टनर की तरफ जो करना चाहिए था वो आपने अपनी ड्यूटीज परफॉर्म नहीं किया. सब्जेक्ट टू द प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट, वट इज द मीनिंग ऑफ दिस? ये बहुत जनरल कॉमन हर सिविल एक्ट में रहता है. आप इसका मतलब समझते हैं? जैसा कि बताया गया, मतलब ये तो है हिंदी में बता रहे हैं आप. अदर्स प्रोविजन को फॉलो करते हुए इस सेक्शन को पढ़ेंगे जब और प्रोविजन का वायलेशन ना. बिल्कुल, ये इज एब्सोल्युटली राइट. सब्जेक्ट टू प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट है कि आप एग्रीमेंट तो कर सकते हैं, पर उसमें कोई एग्रीमेंट ऐसा ना हो जो इसकी मैंडेटरी प्रोविजन है उसको वायलेट कर, फिर वो इनवैलिड हो जाए. अ लॉ, अ कॉन्ट्रैक्ट कैन नॉट बी इन वायलेशन ऑफ लॉ, फिर वो इट इज नॉट ए इन्फोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट, वो इन्फोर्सेबल नहीं होगा. देन द सेकेंड पैरा से, सच कॉन्ट्रैक्ट मे बी वेरीड बाय कंसेंट ऑफ ऑल द पार्टनर्स एंड सच कंसेंट मे बी एक्सप्रेस्ड और मे बी इम्प्लाइड बाय कोर्स ऑफ डीलिंग. सिंपल सी चीज है, किसी को नहीं समझ आया हो कि जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है, सपोज टाइम चेंज हो जाता है, रिक्वायरमेंट चेंज हो जाती है, तो वो आप आपस में एग्रीमेंट करके अगर रिटर्न में है तो चेंज कर सकते हैं, नहीं तो बाय जो एक्शन है उससे वो चेंज हो जाएगा. आपस में अगर सब एग्री कर रहे हैं, वो एग्री है या नहीं है उसमें कंफ्यूजन कहां होगा? आपने चेंज कर दिए एंड वन पार्टनर सेज कि आई एम नॉट एग्री टू दिस, सपोज उससे लॉस हो गया और रिटर्न में नहीं है, तो हाउ विल यू गैदर? आपको कैसे कहेंगे कि ये आपका एग्रीमेंट था? सब आपको पता है. आई जस्ट नीड टू पॉइंट आउट, एक साल तक आपने चलाया, जब प्रॉफिट हुआ, जब लॉस होने लगा, मैं नहीं हूं इसमें, सो दैट कैरिंग ऑन फॉर एक साल आपने चलाया तो वो इंप्लाइड कंसेंट होता है कि आपकी कंसेंट थी, नहीं तो आप उसी समय अलग हो जाते. आप कहते जी नहीं, आप ये वेरिएशन आई एम नॉट, मैं इससे एग्री नहीं करता. सो ये यही इंप्लाइड कंसेंट होती है, दैट वो एक एग्जाम्पल है उसका. सच कॉन्ट्रैक्ट मे बी वेरीड बाय ऑल द पार्टनर्स एंड सच कंसेंट मे बी एक्सप्रेस और मे बी इंप्लाइड बाय कोर्स ऑफ डीलिंग. एग्रीमेंट इन रिस्ट्रेंट ऑफ ट्रेड क्लॉज टू, notwithstanding anything contained in section 27 of the contract act, such contracts may provide that a partner shall not carry any business other than that of the firm while he is a partner. ye bhi obvious hai, aap ye clause laga sakte hain. 27 ka kyon inhone example diya? any idea? 27 sir, goodwill or restaurant. 27 ye kehta hai, it is, यू हैव टू अंडरस्टैंड आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 19(1)(g) विच सेज कि आप किसी के जो ट्रेड एंड प्रोफेशन है उस पर लिमिटेशन नहीं लगा सकते. सबका राइट है अपना ट्रेड एंड प्रोफेशन करने का. 27 इज इन लाइन विद दैट 19(1)(g). हाँ, लेकिन यहां ये कहता है कि यहां अगर पार्टनर चाहें, उनका एग्रीमेंट है, तो वो लगा सकते हैं कि जो पार्टनर है वो उसी फील्ड में बिजनेस नहीं करे, क्योंकि फिर वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा. गुडविल को जो भी उनके आपस में एग्रीमेंट होगी वो उसको मॉडिफाई कर सकते हैं अकॉर्डिंगली. ये इनेबलिंग प्रोविजन कहते हैं इसको, मतलब ये आपको अलाउ करता है. अगर ये ना हो तो फिर वो पार्टनरशिप एक्ट में उस 19(1)(g) को ये रोक नहीं पाएंगे, बिकॉज दैट इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, ये इनवैलिड हो जाएगा. आर्टिकल कौन सा है? 226 या 32 में वो चले जाएंगे कि इट इज इन वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स. 19(1)(g) को वायलेट करता है, आप दूसरे के ट्रेड एंड प्रोफेशन को रोक रहे हो. सो इट इज इनेबलिंग प्रोविजन इन टर्म्स ऑफ दैट. नहीं समझ आया? अदर देन दैट ऑफ मतलब फर्म के अलावा और किसी बिजनेस के लिए वो काम नहीं करेगा, कुछ करेगा ही नहीं, ये वो लगा सकते हैं रिस्ट्रिक्शन. पार्टनरशिप बनी है वो जिस पर्पस के उसी के लिए काम करेगा वो. आपको फिल्म इंडस्ट्री में और बाकी जो सीरियल्स वगैरह बनते हैं आप शायद जानते होंगे, एक भाभी के घर पे है, उसमें एक शिंदे थी, शिल्पा शिंदे, उसको
इनको एक्सक्लूसिविटी प्रोविजन था उसमें कि जब तक आप इस सीरियल में काम, जब तक ये चल रहा है आप किसी और में काम नहीं करेंगे, और उसने तोड़ा उसको। एंड पूरे जो सीरियल के लोग, उनकी कोई यूनियन है, उन्होंने उसको अभी तक वो किसी फिल्म और किसी सीरियल में नहीं आती, उन्होंने बोला आप कोई काम नहीं कर सकते इसके अलावा। सो वंस ही वायलेटेड दैट, देन रिस्ट्रिक्शंस मे बी इम्पोज। कम तो ज्यादा लंबा तो नहीं किया। सेक्शन 12, सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पार्टनर्स। ये ध्यान में रखना है कि पार्टनर्स जो ये लिखा हुआ है उसके अलावा भी एग्रीमेंट कर सकते हैं। अगर कोई इस पे एग्रीमेंट नहीं है देन दीज प्रोविजन विल बी एप्लीकेबल। एवरी पार्टनर हैज ए राइट टू टेक पार्ट इन द कंडक्ट ऑफ बिजनेस। सभी पार्टनर्स को ये राइट है कि वो बिजनेस, जो पार्टनरशिप का बिजनेस है उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा है एक पैसा देगा और दूसरा काम करेगा, तो देन दैट विल बी गुड टू गाइड। अदरवाइज एवरी, आप किसी पार्टनर को ये नहीं कह सकते कि तुम नहीं आ सकते या तुम इसमें काम नहीं करो। एवरी पार्टनर इज बाउंड टू अटेंड डिलीजेंटली टू हिज ड्यूटीज इन द कंडक्ट ऑफ द बिजनेस। व्हाट इज डिलीजेंटली? मेहनत के साथ सर। इट्स ओनली वर्ड का इंटरप्रिटेशन है। ध्यान से करेगा, डिलीजेंट मेहनत की बात है। एक प्रोवर्ब है, मैं उसका अर्थ क्लियर करने को, उससे दिक्कत नहीं होगी आपको। कहते हैं इंटेलिजेंस इज 1% सॉरी टैलेंट इज 1% इंटेलिजेंस, 99% डिलीजेंस। मेहनत जो है वो किसी टैलेंटेड पर्सन में 99% रोल है, 1% ही इंटेलिजेंस का रोल है। ये डिलीजेंट वर्ड का ये मतलब है कि आप बहुत हार्ड वर्क करते हैं, जो भी आपसे संभव है टू द बेस्ट ऑफ योर कैपेबिलिटी वो आप करेंगे। आप किसी को रोक नहीं सकते कि तू इतनी मेहनत क्यों कर रहा है, होता है, ज्यादा मेहनत क्यों कर रहे हो तुम, मैं तो कर नहीं रहा, सो यू कांट स्टॉप, ज्यादा प्रॉफिट होगा। एनी डिफरेंस अराइजिंग एज टू ऑर्डनरी मैटर्स कनेक्टेड विद द बिजनेस मे बी डिसाइडेड बाय मेजोरिटी ऑफ द पार्टनर्स। सो ऑर्डनरी बिजनेस की जो चीजें हैं वो मेजोरिटी से डिसाइड होंगी। तो क्या सभी चीजें मेजोरिटी से डिसाइड होंगी? ये ध्यान में रखना है। एंड एवरी पार्टनर शैल हैव द राइट टू एक्सप्रेस हिज ओपिनियन बिफोर द मैटर इज डिसाइडेड। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये हम कोर्ट में रोज कहते हैं कि आप भले ही मेरी, मैं जो कह रहा हूं वो ना माने, बट आई हैव अ राइट टू एक्सप्रेस, आई हैव अ राइट टू बी हर्ड। ऑडी ऑल्टरन पार्टनर, सुना है? मेनका गांधी, मेनका गांधी में ये कुछ ज्यादा ही सुना ही, इसीलिए मैंने ज्यादा नहीं बोला, इतना काफी। बिफोर द मैटर इज डिसाइडेड, सो दैट हियरिंग हैज टू बी बिफोर द मैटर इज डिसाइडेड, बट नो चेंज मे बी मेड इन द नेचर ऑफ द बिजनेस विदाउट द कंसेंट ऑफ ऑल द पार्टनर्स। तो जो ऑर्डिनरी चीजें हैं उसमें तो आप मेजोरिटी से डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन अगर नेचर ऑफ बिजनेस आपको चेंज करना है फिर यू कांट डू इट विद मेजोरिटी। फिर सबकी सहमति जरूरी है। क्यों? इसका क्या रीजन है? ये तो समझ में आ गया, तो आप रिपीट कर रहे हो उसको, उसका रीजन बताओ मुझे। उसका रीजन ये है कि उसका असर सभी पार्टनर्स के इंटरेस्ट पे है। नहीं, इसका रीजन ठीक कह रहा हूँ, कोई गलत नहीं है। मैं बेसिक इस चीज पे कह रहा हूँ, एक क्रिएशन हुई इस पर्पज के लिए, मतलब वो बेस है जिसके अंदर वो आया था, जो बेचारा आया था, जो डिसएग्री था, वो उस काम को करने आया था। सपोज उसको वो एक्सपर्टीज नहीं है उस काम में, उसको वो कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर पाएगा, उसको फिर आप उसको बाउंड नहीं कर सकते, क्योंकि जो बेसिक फॉर्मेशन है वो कॉन्सेंट से है। कंडक्ट तो आप कर सकते हैं मेजोरिटी, लेकिन अगर आपने उसके फंडामेंटल को ही चेंज कर दिया, बेसिक स्ट्रक्चर जो कॉन्सेप्ट है, आप एक उसका कॉन्स्टिट्यूशन है, वो जो पार्टनरशिप है एक पार्टनर का वो कॉन्स्टिट्यूशन है, आपने उसका बेसिक स्ट्रक्चर ही चेंज कर दिया, देन कंसेंट इज रिक्वायर्ड। इट कांट बी डन बाय मेजोरिटी, सिंपल मेजोरिटी। लास्ट इज 12D, एवरी पार्टनर हैज ए राइट टू हैव एक्सेस टू एंड टू इंस्पेक्ट एंड कॉपी एनी ऑफ द बुक्स ऑफ द फॉर्म। रीजनेबल, जो भी चल रहा है उसकी उसका राइट है। सो दीज प्रोविजंस, क्योंकि लाइफ में ऐसा होता है कि चार पांच पार्टनर हैं, दो चार डोमिनेंट हो जाते हैं, वो बताते नहीं है जो हुआ है तुम्हें क्या पता करना है। सो एक्ट उनको राइट देता है, यू कैन गो टू द कोर्ट एंड से मुझे
रेंडिशन ऑफ अकाउंट किया गया, इट इज माई राइट। तो मैंने इसीलिए शुरू में दो तीन चीजें आपको बताई, ऑड प्रपोजिशन, ये एक्ट ये कहता है कि ऐसा अगर होगा, कोई नहीं दिखा रहा, देन यू कैन यूज दिस। उनको दिखाना चाहिए, उनको सुनना चाहिए ओपिनियन। देन वी कम टू म्यूचुअल राइट्स एंड लाइबिलिटीज। म्यूचुअल राइट्स एंड लाइबिलिटीज का मतलब हुआ एक दूसरे से हमारे राइट्स एंड लाइबिलिटीज क्या है। फर्स्ट चैप्टर में हमने ये देखा कि है क्या पार्टनरशिप, दूसरे में हमने देखा फर्म के साथ क्या रिलेशनशिप है, अब अमंग द पार्टनर्स हमारी क्या रिलेशनशिप, दिस विल ये इसमें डिस्कस किया है। सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पार्टनर्स, अ पार्टनर इज नॉट एंटाइटल्ड टू रिसीव रेम्युनरेशन फॉर टेकिंग पार्ट इन द कंडक्ट ऑफ द बिजनेस। रेम्युनरेशन मतलब फोर में क्या बोला, फोर में क्या बोला था, व्हाट इज द डेफिनेशन, प्रॉफिट लेंगे, और अगर रेम्युनरेशन लेंगे तो प्रॉफिट नहीं ले सकते। रेम्युनरेशन मीन्स प्रॉफिट और लॉस, आई नीड दिस मनी, तो वो अलाउड नहीं है। नन ऑफ द पार्टनर्स ये कह सकते हैं कि मुझे इतना चाहिए चाहिए। सपोज एक पार्टनर कहता है मुझे सैलरी दी जाए, तो शेयर प्रॉफिट नहीं करेगा, फिर वो पार्टनर हुआ ही नहीं। अगर वो कहता है कि फिर वो पार्टनर हुआ ही नहीं, तो वो पार्टनर नहीं गए। और लेकिन ये हम यहाँ एकेडमिक डिस्कशन है, हम ये कह सकते हैं कि वो अगर सू करे पार्टनरशिप को कि मुझे इतना पैसा चाहिए क्योंकि मैं इसमें पर मंथ इतना काम करता हूँ, तो वो गिर जाए। यू कैन अपोज दैट सेइंग कि आप मंथली किसी अमाउंट के लिए एंटाइटल्ड नहीं है, आप हिसाब लगाइए उसमें जो प्रॉफिट हुआ उसमें जो शेयर है वो लीजिए। फिक्स अमाउंट अगर आपका शेयर हो गया, रेम्युनरेशन इन द सेंस ऑफ फिक्स अमाउंट, सैलरी भी इन्होंने डिस्कस नहीं की, इट कैन नॉट बी सेड टू बी अ सैलरी। जैसे वकील कंपनी में काम करते हैं तो एक अमाउंट होता है, उसको सैलरी नहीं कहते, रेम्युनरेशन होता है। उसी तरह से अगर फिक्स अमाउंट आप जब कर देंगे, वो तभी हो सकता है जब फिक्स प्रॉफिट हो, फिक्स अमाउंट हो, वो तो है नहीं। इट्स अ वेरिएबल, तो रेम्युनरेशन भी नहीं होगा। रेम्युनरेशन जैसे ही होगा इट विल वायलेट सेक्शन 4, जो बेसिक ऑब्जेक्ट है पार्टनरशिप बनाने का कि प्रॉफिट शेयर होगा, वो वायलेट हो जाएगा, एंड देन ही हैज नो राइट टू क्लेम दैट एज फार एज लॉ इज कंसर्न। द पार्टनर्स आर एंटाइटल्ड शेयर इक्वली इन द प्रॉफिट्स अर्न एंड शैल कॉन्ट्रीब्यूट इक्वली टू द लॉसेस सस्टेन्ड बाय द फर्म। प्रॉफिट में इक्वली शेयर करेंगे और लॉस, ये पहली बार लॉस आया यहां, बट दिस इज सब्जेक्ट टू एग्रीमेंट बिटवीन द पार्टीज, दिस यू हैव टू कीप। हमेशा शुरुआत हो रही सब्जेक्ट टू कौन, तो ये हो सकता है कि वन ऑफ द पार्टनर हु इन्वेस्ट, जो खर्चा कर रहा है, कई पार्टनरशिप ऐसी होती है कि एक पैसा देते हैं, वो ये कह सकता है कि लॉस में नहीं होगा, दैट इज सब्जेक्ट टू एग्रीमेंट। इसीलिए वहां पे जो डेफिनेशन है उसमें प्रॉफिट शेयरिंग की बात कही गई, लॉस शेयरिंग की बात नहीं कही गई, क्योंकि ये हो सकता है, रेमुनेशन तो नहीं हो सकता है, लेकिन एक पार्टनर ये कह सकता है कि लॉस में नहीं करूंगा, प्रॉफिट में जो होगा वो मुझे तुम शेयर कर दो। दैट इज वाई इट स्टार्ट विथ सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पार्टीज, दिस इज एनेबलिंग प्रोविजन। लेकिन आप फिक्स अमाउंट नहीं ले सकते, आप ये नहीं कह सकते कि इतना मुझे चाहिए ही चाहिए, इट कैन बी अ वेरिएबल अमाउंट। प्रॉफिट जब भी होगा तो वो इक्वली ही डिस्ट्रीब्यूट होगा, लेकिन लॉस होगा वो इक्वली होगा कि नहीं होगा, ऐसा कोई प्रावधान इसमें ये मतलब हमें समझना है। इट इज द हिडन मैसेज इन साइड इट, फर्स्ट टाइम इट हैज बीन डिस्क्लोज्ड। वेर अ पार्टनर इज एंटाइटल्ड टू इंटरेस्ट ऑन द कैपिटल सब्सक्राइब बाय हिम, सच इंटरेस्ट शैल बी पेएबल ओनली आउट ऑफ प्रॉफिट। सो इफ उसने इन्वेस्ट किया है, नाउ ये देयर इज अनदर कंडीशन, वन कंडीशन वॉज दैट यू कैन पुट अ क्लॉज दैट आई विल नॉट शेयर द लॉसेस, फेयर एनफ, ठीक है, अलाउड है। बट अगर लॉस हुआ है तो इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। क्या सर, बता रहा हूं सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पार्टीज है ना, पहले रिटन में ऐसा है तो अगर अगर कॉन्ट्रैक्ट इसके दूसरी तरह है बिल नहीं होगा ये अप्लाई। सब्जेक्ट टू कंडीशन कॉन्ट्रैक्ट मतलब हो गया कि जो कॉन्ट्रैक्ट पहले है वो इसके ऊपर है,
मैंडेटरी प्रोविजन यही है कि शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट होगा। मैंडेटरी प्रोविजन ये नहीं है कि शेयरिंग ऑफ लॉस होगा तभी वो पार्टनरशिप भी कहलाएगी प्रॉफिट के साथ साथ। दैट प्रोविजन हैज बीन, मतलब दैट स्पेस हैज बीन लेफ्ट, उतना जगह छोड़ा है कि लॉस शेयरिंग इक्वली जरूरी नहीं है, अदरवाइज बहुत लोग पार्टनरशिप में नहीं आएंगे। लेकिन सेक्शन 32(4) का एक्सेप्शन इस हिसाब से सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, तो हर प्रोविजन में हम देखेंगे, हर सेक्शन में देखेंगे। एग्जाम मैंडेट आ गया इस प्रोविजन के अंदर, तो आई एम सो सॉरी बट हाउ कैन यू से कि लॉस जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, इट इज डेफिनेटली बी सब्जेक्ट इन दिस सेक्शन, क्योंकि फोर जो है इसीलिए फोर में लॉस थोड़ा आपके सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन ऑल द पार्टनर्स, दिस इज द मैंडेट प्रोविजन फ्रॉम द सेक्शन ऑफ दिस एक्ट। नाउ व्हाट इज द बर्डन स्टार्ट फ्रॉम हियर, ए पार्टनर इज नॉट एंटाइटेड टू रिसीव रेमुनरेशन, यहाँ पे समझ आता है, बट टेकिंग पार्ट इन द कंडक्ट ऑफ द बिजनेस, यहाँ ये एम्प्लॉय की भूमिका बता रहा है, लेकिन अब यहाँ से ये थोड़ा डिस्प्यूटेड है, द पार्टनर्स आर एंटाइटेड टू शेयर इक्वल्स इन द प्रॉफिट अर्न जो पार्टनरशिप ने किया, एंड शेल कॉन्ट्रीब्यूट इक्वली टू द लॉसेज सस्टेन बाय द फर्म, कंट्रीब्यूट। तो यहाँ पर सर ये अपवाद नहीं आएगा उसका, एंटाइटल्ड है, एंटाइटलमेंट तो दोनों पार्ट पे आ रहा है, इफ यू आर एंटाइटल्ड तो यू आर स्टिल रेस्पॉन्सिबल टू द फर्म, इट मीन्स यू कैन नॉट गो बियॉन्ड द फर्म, यू कैन नॉट गो बियॉन्ड द बिजनेस ऑफ द फर्म, इफ द फर्म अर्न द प्रॉफिट तो यू आर एंटाइटल्ड, बट इन दैट कंडीशन इफ द फर्म सस्टेन लॉस तो यू आर नॉट रेस्पॉन्सिबल टू फेस द लॉस, इफ द पार्टनर्स एग्री नॉट अदरवाइज। आई हैव वन दिस पार्ट, नो नो दैट इज फाइन, दैट इज वाई वी आर, नो नो दैट इज व्हाट इज इसमें लॉस ये तो चीज है ना जी, ये अपवाद कहीं एक होता क्या है, मैं बता रहा हूँ क्यों ऐसे होता है, इसका बता रहा हूँ, लिखा है तो उसको फॉलो करना, नहीं नहीं आप ठीक कह रहे हैं, इसीलिए मैंने आपको कहा कि लॉ कैसे काम करता है, फर्स्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट, इसमें शेल इक्वली टू द लॉसेस आल्सो, अगर हमारे पास ये क्वेश्चन आता है कि भाई मे बी फेस द इंटरव्यू इट इज अ वेरी गुड क्वेश्चन, इट शुड कम, आई एम फ्रॉम द प्लेंटिव साइड एंड सच काइंड ऑफ क्वेश्चन मे बी रेज फ्रॉम द साइड ऑफ डिपेंडेंट, बिल्कुल आता है, ऐसा नहीं आ सकता है, आया हुआ है जी सर, इसमें जजमेंट्स हैं। सी होता क्या है, मैं बता रहा हूँ आपको, एट टाइम्स व्हाट हैपेंस, मोस्ट ऑफ द पार्टनरशिप सम आर एक्सपर्ट्स, जैसे आप एक बहुत अच्छी फिल्म बनाते हैं, मतलब आप एक अच्छे डायरेक्टर हैं, आप देखते होंगे उसके पास पैसा नहीं होता, एक प्रोड्यूसर होता है उसके पास बहुत पैसा होता है, वो एक एग्रीमेंट बनता है। अब मैं आपको बताऊंगा कितने ज्वाइंट वेंचर्स हैं यहाँ पे, आपके यहाँ करकटुमा में चल रहे हैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, वन इज इन्वेस्टिंग मनी एंड इज ए स्लीपिंग पार्टनर, एग्रीमेंट में है कि अगर प्रॉफिट होगा तो हम उसमें से लेंगे, इसीलिए इसमें लिखा हुआ है कि अगर लॉस होगा तो आप इंटरेस्ट नहीं लेंगे। मैं यहाँ की वजह से ना चीज इनिशिएट करना चाह रहा हूँ, सेक्शन 4 जहाँ से पार्टनरशिप एक्ट शुरू हुआ, विच मीन्स की जहाँ से मैंने पार्टनरशिप इनके साथ स्टार्ट की, वो जुरिसप्रूडेंस पार्ट पर एक एक्ट था कि हमें क्या ध्यान रखना है कि हमें अपने कॉन्ट्रैक्ट ऐसा करना चाहिए कि फर्म को मैक्सिमम प्रॉफिट हम अर्न करें, विच मीन्स कि हमारा जो इनिशिएटिव है लॉस लेने का नहीं है, वो तो एक मैंडेट हो गया जुरिसप्रूडेंस पार्ट पर, लेकिन जब हम उस काम में एंटर होते हैं, हम सेक्शन 13 के अंदर आ गए, विच मीन्स की जो पीछे की जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको हम छोड़ा है, तो सारी फॉर्मेलिटीज को पूरा कर दिया हमने, व्हाट इज द फॉर्मेलिटी ऑफ द फर्म जस्ट टू अर्न द प्रॉफिट मैक्सिमम जो हो सकता है, और हमारी ड्यूटीज है कि मैक्सिमम जो है प्रॉफिट को अर्न करें। जब हम किसी कंडक्ट के अंदर आते हैं सर, तो ये सेक्शन ये कहता है अगर फर्म को लॉस होगा तो आप लॉस भी बियर करेंगे, प्रॉफिट होगा तो आपको प्रॉफिट भी बियर करना पड़ेगा, डेफिनेटली मैं बताऊँ, मैं ये इस बात पर ही मैंने केसेस के अंदर फेस किया है सर, और जजमेंट्स आई है, हमें लॉस भी फेस करना पड़ा उन केसेस के अंदर, जब मैंने सेक्शन 4 को कम्प्लाई किया, आपका कॉन्ट्रैक्ट था कि आप लॉस था, और ईच एंड एवरी एवर मैं बता रहा हूँ, ये पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ सर, मैं आपको जजमेंट आई कि आप सेक्शन 4 को जब फॉलो करते हैं, मैं आपको विरोध नहीं कर रहा था, नहीं विरोध का तो कोई सवाल ही नहीं है, ये तो इसमें आप उसको ध्यान में मत रखिए कि इसका कोई विरोध है। तो बीइंग ए ब्रदर एक बात करूँ आपसे, सेक्शन 4 का तो उन्होंने मैंडेट किया, नाम वाल्मीकि मेहता साहब से, क्योंकि उन्होंने अप्रोचेबल पार्ट को उन्होंने समझाया जजमेंट देते समय कि देखिए सेक्शन 4 का जो बेस है कॉमन सेंस यही कहता है, वो कॉमन सेंस लॉबी वो कहता है उसका कंडक्ट तो आपका जो है पार्टनरशिप का केवल मैक्सिमम अर्निंग प्रॉफिट होना चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट की भी डेफिनेशन देते हुए उन्होंने बताया कि क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट अपने आप में दिस इज नॉट ए कॉन्ट्रैक्ट, समझ लीजिए दिस इज नॉट ए कॉन्ट्रैक्ट, इट इज ओनली एन एग्रीमेंट,
कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट ही यही है कि जब दो लोग मिले एक एग्रीमेंट फॉर्मेट हुआ उस एग्रीमेंट पर प्लस करके जब लीगल फॉर्मेशन आ गई क्योंकि एग्रीमेंट जब लीगल होगा तभी वो कॉन्ट्रैक्ट में कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकते लेकिन सारे कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट जरूर होंगे इट इज वन पार्ट। सेकेंड थिंग सेक्शन 13 ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से तब उन्होंने बताया 15 की आई थिंक बात है तो आप जो कह रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में सेक्शन 13 के पार्ट पे कहा कि यू आर स्टिल रेडी टू फेस द लॉसेस यू आर एब्सोल्युटली राइट एज फार एज कॉन्ट्रैक्ट इज कंसर्न मैं माफी चाहूंगा फिर मैं रिपीट नहीं नहीं यू आर राइट एज फार एज कॉन्ट्रैक्ट इज कंसर्न लेकिन इसको इसीलिए कॉन्ट्रैक्ट से बाहर निकाल दिया बात ये है नहीं सर नहीं नहीं वही मैं आप शुरू में मिस कर रहे आप मिस कर मैंने शुरू में सर कमांडर देखा इसमें जैसे भी रिलीवेंट है वो सीक्यूसी को फॉलो करता है क्या अलग हो गया उसे कंट्रीब्यूट इक्वली जो भी लॉस होगा सारे इन्वेस्ट करेंगे तो बात वही हो गया मैं कह रहा हूं कि जनरली जो कॉन्ट्रैक्ट है एज पर कॉन्ट्रैक्ट अगर आप बनाएंगे विच इज नॉट ए रजिस्टर्ड पार्टनरशिप अगर हम जब रजिस्ट्रेशन पार्टनरशिप रिक्वायर्ड रजिस्टर्ड सेक्शन नो नो बट व्हेन इफ यू आर नॉट रजिस्टर्ड द बेनिफिट्स ऑफ पार्टनरशिप एक्ट विल नॉट अप्रूव बट हाँ 69 है मेरे पास इसीलिए हम आएंगे उस पर मैं इसीलिए कह रहा हूँ जो जनरल लॉज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है ये कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं जो जनरल लॉज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है वो एज इट इज पार्टनरशिप एक्ट पे एप्लीकेबल नहीं होंगे दैट इज सब्जेक्ट टू एग्रीमेंट इसीलिए इसमें हर क्लॉज में उन्होंने पहले ही कहा है सब्जेक्ट टू एग्रीमेंट इफ देर इज नो एग्रीमेंट देन द कॉन्ट्रेक्चुअल लॉ विल फॉलो कंडीशन से शुरू हो रहा है हाँ ये मेरी अंडरस्टैंडिंग हो सकता है मैं गलत हूँ नहीं नहीं हो सकता है इसमें क्या है भाई आप बताओ केशवानंद भारती में शुरू कब से हुआ 4-3 से वो 5-4 हो गया फिर 7-6 हो गया गलत तो कोई भी हो सकता है ये मैं दूसरी चीज कह रहा हूँ फर्स्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड कि जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है वो पर से इस पे एप्लीकेबल नहीं है जहां पे ये साइलेंट होगा वहां कॉन्ट्रैक्ट एक्ट एप्लीकेबल है इट विल बी कंडक्टेड बाय दैट आई विल ऑल्सो डू सम रिसर्च ऑन दिस नो नो अभी क्लास बाकी है आई विल डू ऑल्सो सम रिसर्च ऑन दिस यू ऑल्सो डू सम रिसर्च देन विल कम टू अ कंक्लूजन हाँ बिल्कुल ठीक है सो व्हेन देर इज सो व्हेन इंटरेस्ट हैज टू बी पे ये बिल्कुल क्लियर है कि अगर इंटरेस्ट पे करना है तो वो लॉस में से बिल्कुल नहीं होगा वो प्रॉफिट में से ही होगा लॉस और ज्यादा हो जाएगा लॉस और ज्यादा हो जाएगा उसको इंटरेस्ट तो देना देना लॉस ज्यादा हो जाएगा क्योंकि उसको इंटरेस्ट तो हमने देना ही देना है इंटरेस्ट इसका मैंडेटरी प्रोविजन है मैं कुछ नहीं कह रहा इंटरेस्ट प्रॉफिट से डिफरेंट चीज है ऐसा है आपने अगर बिजनेस वेंचर में पैसा लगाया है तो वो डूब भी सकता है पैसा अगर लगाया है तो जरूरी नहीं कि प्रॉफिट ही हो तो आपने अगर इंटरेस्ट पे लिया है वो इंटरेस्ट आपको अब दिक्कत क्या है कि अगर लॉस में वो इंटरेस्ट देने लगे तो क्या होगा जस्ट इमेजिन उसको बेचना पड़ेगा असेट्स को उसके जो जरूरी असेट्स हैं वो बेच के ही तो दे सकते पांच पैसा ऑलरेडी लॉस में तो दैट विल कंप्लीटली डिस्ट्रॉय द पार्टनरशिप वो जो हमारी जो चल रही है तो वो वेंचर ही खत्म हो जाएगा पूरा सो दैट कैन नॉट बी अलाउड वो रेस्ट्रिक्शंस हैं बिकॉज दैट विल अटैक एट द रूट ऑफ द मैटर तो उतनी लिमिटेशंस उन्होंने लगा दी द फर्म शैल इंडेमनीफाई अ पार्टनर देखिए सबसे पहले दो चरण में काम करना है पहले तो ये समझना है कि ये क्या कह रहा है वो दूसरा स्टेज है कि ये जो कह रहा है वो ठीक है या गलत है फर्स्ट वी हैव टू असर्टेन वेयर आर वी स्टैंडिंग अरे ये पढ़ाई ज्यादा जरूरी है जो डिस्कशन होती है देखिए ये काम जो सबसे बेवकूफ होगा वहां पे वो बीएलएल भी होगा पास करके आया तो पढ़ तो लेगा वी हैव टू अंडरस्टैंड इसको पढ़ना कैसे सी द आर्ट इज दिस
टू डिफाइन द वर्ड्स. आप एक सेक्शन को अगर अच्छे से डिफाइन कर देंगे तो आप सारे सेक्शन को करते चले जाएंगे. यू हैव टू लर्न, यू डोंट नीड टू ओनली टू लर्न बाई हार्ट कि क्या लिखा हुआ है. आपको ये स्टडी करना है कि हम पढ़ते कैसे हैं. अब उन्होंने ऑब्जेक्शन लगाया या क्लैरिफिकेशन पूछेंगे, दैट इज एन आर्ट. वो सही हो गलत हो, दो मिनट के लिए रुक जाएगा आदमी, गड़बड़ तो नहीं हो गया. सी दिस इज आर्ट ऑफ एडवोकेसी. आपको ऑब्जेक्ट भी तो करना है. कई ऐसे होते हैं कि चार्टर्ड इसी में ले लेते हैं ऑब्जेक्ट, कंफ्यूजन में कंफ्यूजन क्रिएट हो गया कि नहीं नहीं लॉस होगा, इनको देना पड़ेगा. अब वो लड़ गया, अब वो जज थोड़ा सा रुको मुझे देखने दो, मैं जरा देखता हूँ, मैं चेक करता हूँ. सो दिस इज ऑल्सो एन आर्ट, इट्स नॉट अ मैकेनिकल प्रोसेस. अ लॉयर कैन नॉट बी मैकेनिकल. सीए और लॉयर में यही अंतर है. सीए हैज टू फॉलो द ट्रेंड एंड लॉयर हैज द कैपेसिटी टू चेंज द ट्रेंड. आर केशवानंद ये लॉ था, अब वो लॉ सही था, अब गलत हो गया. केशवानंद भारती में बेसिक स्ट्रक्चर आ गया, वो गलत हो गया कि आप कुछ भी अमेंड नहीं कर सकते, चेंज हो गया. सो नथिंग इज राइट और रॉन्ग. अगर लॉ की एग्जिजेंसी होगी तो वो राइट हो जाएगा. तो आपको बिकॉज इट हैज टू कम फ्रॉम सोसाइटी. अब आप एक बात बताओ, लाइटर मूड में कह रहा हूं, अमेरिका में डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट क्यों नहीं है? कस्टम नहीं है अमेरिका में, क्यों नहीं है? कस्टम समझ रहे ना. सो लॉ हैज टू कम फ्रॉम द सोसाइटी. अगर वो सोसाइटी को ये प्रोविजन नुकसान पहुंचाने लगेगा तो सुप्रीम कोर्ट कहेगा नहीं नहीं ऐसा कोई प्रोविजन नहीं. और अगर फायदा पहुंचाया देगा है. सो लॉ हैज टू बी सीन नॉट ओनली फ्रॉम टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू. टुमारो ही मे बी मोर करेक्ट एंड व्हाट इज इंटरप्रिटेशन दैट वी आर गिविंग इज नॉट करेक्ट. पहली चीज क्या करनी है कि हम इंटरप्रिटेशन में जाए उससे पहले ये समझे कि है क्या, और उसके बाद हम अपनी इंटरप्रिटेशन देंगे. बी छूट गया. अ पार्टनर मेकिंग फॉर द पर्पस ऑफ बिजनेस एनी पेमेंट फॉर एडवांस बियॉन्ड द अमाउंट ऑफ द कैपिटल ही हैज एग्रीड टू सब्सक्राइब इज एंटाइटल्ड टू इंटरेस्ट देयर ऑन एट द रेट ऑफ 6%. इसमें कोई कंफ्यूजन है? अगर जितना पैसा उसको देना है, एक एग्रीमेंट है, यू प्रिज्यूम दे 1 लाख एंड ही इज पेइंग बियॉन्ड दैट 1 लाख, ठीक है, देन ही इज एंटाइटल्ड 6% इंटरेस्ट. ये मैकेनिकल प्रोविजन है. एक बार और बताना है, कोई और बताएगा? किसी को समझ आया? Yes. अगर 10 सब लोग पार्ट, एक फिक्स अमाउंट है जो सबको देना है, ए बी सी डी. मैं 1 लाख कह रहा हूँ, पहले 10,000 हुआ करता जब हमें पढ़ाया जाता था, बड़ा अमाउंट होता था. 1 लाख देना है, उसने कहा कि मैं और दूंगा. होता है आज मेरे पास ज्यादा पैसा है, मैं इसमें ज्यादा लगाऊंगा, तो उसको इंटरेस्ट फिक्स कर दिया गया है 6% पर एनम उसको इंटरेस्ट उस पर मिलेगा. बाकी अमाउंट तो उसका जो है वो सबके उसमें जो शेयर लॉस होगा वो उस पर एप्लीकेबल है. बट बिकॉज दिस इज मोर देन व्हाट इज हिज शेयर, तो उसको एक और इसमें दोनों तरफ से सेफ्टी है. वो होता क्या है, कहते हैं कि जरूरत है तो 24% दे दो, तो आपको 6% ही मिलेगा. ये कैप है, ये उन्होंने इस पे लगाया है. तो सर जो ये डी पॉइंट है, ये सी को कंप्लाई करते हुए होगा कि पहले सी फॉलो हो जाएगा, उसके बाद जैसे इसीलिए उसके पार्टनर है, तो इसीलिए उसके बाद दिया गया है. अगर एग्रीमेंट हो कहते हैं कि 12% दिया जाएगा तो 12% चलेगा, 6% तो सब एग्री होंगे पहले से. द फर्म शैल इंडेमनिफाई अ पार्टनर इन रिस्पेक्ट ऑफ द पेमेंट्स एंड लायबिलिटीज इनकर्ड बाय इन द ऑर्डिनरी एंड प्रॉपर कंडक्ट ऑफ द बिजनेस. तो बिजनेस कंडक्ट करने के लिए अगर किसी का जो भी एक्सपेंडिचर है वो आपको इंडेमनिफाई करना है फर्म, वो एक दूसरे को करेंगे. इसमें तो कोई, हाँ जी दोबारा बताएं. नहीं ना, ये एक हो गया ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस, बट देर मे बी सर्कमस्टांसेस विच मे बी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. इन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस फॉर एन एमरजेंसी फॉर द पर्पस ऑफ प्रोटेक्टिंग द फर्म फ्रॉम लॉस एज वुड बी डन बाय अ पर्सन ऑफ ऑर्डिनरी प्रूडेंस इन हिज ओन केस अंडर सिमिलर सर्कमस्टांसेस. तो अगर इमरजेंसी है, क्या ये समझ में आ गया? जरूरी नहीं है आपको सब, जैसे ट्रेन से जाना है चेन्नई, इमरजेंसी आ गई कि अभी तुरंत जितनी जल्दी पहुंचेंगे तो लॉस उतना कम होगा, तो हवाई जहाज से चले गए, तो जहां 2,000 रुपये लगने थे 6,000 रुपये लग गए, बट वहां पे 50,000 का सेविंग हो गया. तो कोई भी अपनी प्रॉपर्टी को समझ के
जो सेविंग करता है और खर्चा कर देता है तो वो इंडेमनिफाई होगा। इंडेमनिफाई मतलब फर्म के खर्चे में गिना जाएगा।